और फैज भाई माशाल्लाह ले लिया क्या? भाई ले लिया माशाल्लाह। तू क्या लाया इस बार? यार मैं तो इस बार बकरी लाया हूँ। अच्छा माशाल्लाह। हाँ भाई कितने का ले लिया? भाई 65 का लिया। तू क्या लाया इस बार? मैं तो इस बार कट्टा लाया हूँ। अबे मान अरे इससे मुझसे क्या लाया? अबे मान तू क्या लेकर आया फिर बकरी ईद पे? अबे अब की बार जो है ना बहुत बड़ा वाला फ्रिज लेकर आया हूँ। अबे वो किस लिए? अबे फ्रिज मैंने इसलिए लिया है ताकि तुम लोग क्या तो कुर्बानी हो रही है, अपना फ्रिज भर लूंगा और मुहर्रम तक बैठ के खाऊंगा।